हाय गाइस, कैसा हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब टीवी पर। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। ये देखिए हमने अभी चूजे निकाले हैं। ये देखो मुर्गी ने चूजे निकाले हैं। ये बिल्कुल 20 चूजे हैं। ये देखो, ये कड़कनाथ के हैं। ये देखो बच्चे, ये देखो ये कड़कनाथ के बच्चे हैं। और इधर बोलने दिए हैं बच्चे कुत्ती ने बच्चे दिए भाई। देखो हमारा जर्मन शेफर्ड सो रहा है। ये हमारा जर्मन शेफर्ड है। ये देखो गाइस कैसा है ये बहुत ही खतरनाक है। वाली कुत्ती जो बैठी हुई है हमारी स्वीटी बहुत ही खतरनाक है। ये देखिए, ये तो बहुत ही खतरनाक है गाइस। हमारे मुर्गा मुर्गी अब उधर गए हैं घूमने गाइस। ये भगी हमारी मुर्गी गाइस।